बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जो है हम रेस्पिरेटरी की ऑस्कल्टेशन करेंगे। उसके लिए सबसे पहले हमें जो है एक्सपोजर चाहिए होता है, नेक से लेकर अम्ब्लाइकस कॉर्ड तक हम एक्सपोज करते हैं सबसे पहले। फिर हम जो है स्टेथ को पहनते हैं। स्टेथ में जो कॉन्केव साइड होती है वो एंटीरियरली प्लेस्ड होती है। उसको लगाने के बाद हम देखते हैं कि जो डायफ्रामेटिक प्लेट जो है वो ओपन है या बेल जो है वो ओपन है। फिर हम अगर डायफ्रामेटिक को हमने ओपन करना है, अगर ये ओपन नहीं है तो हम इसको रोटेट कर लेते हैं। उसके बाद हम जो है क्लेविकल से ऊपर जो इंटरकोस्टल स्पेस है वहाँ पे हम देखते हैं और कहते हैं कि वो जो है एक्सपायर और इंस्पायर करें, फोर्सफुल एक्सपायर और इंस्पायर करें। उसके बाद जो है हम क्लेविकल के नीचे देखते हैं। फिर हम जो है हर इंटरकोस्टल स्पेस के ऊपर फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस है जो पहली और दूसरी रिब में के दरम्यान में होती है, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस है जो सेकंड और थर्ड के दरम्यान होती है। इस तरह हम जो है 10th इंटरकोस्टल स्पेस तक लेकर आते हैं। फिर हम जो है उसके ऑपोजिट साइड पर चलते हैं। जैसे अभी मैंने लेफ़्ट किया तो अब हम राइट करते हैं। राइट पे हम जो है क्लेविकल के ऊपर हम पहले देखते हैं, ऑस्कल्टेट करते हैं। उसके बाद जो है एक एक इंटरकोस्टल स्पेस में हम स्टेथोस्कोप रखते हैं और हम सुनते हैं। उसके बाद जो है हम पेशेंट को कहते हैं कि वो अपने बैग उसकी एक्सपोज करते हैं। बैग एक्सपोज करके हम जो है उसके स्केपुला पे ऑस्कल्टेट करते हैं और स्केपुला पे स्टेथोस्कोप रखते हैं। उसके बाद उसके नीचे जो है इंटरकोस्टल स्पेसेस जो होती हैं उस पर स्टेथोस्कोप रखते हैं और फिर हम जो है ऑस्कल्टेट करते हैं। हम सुनते हैं कि और पेशेंट से कहते हैं कि वो फोर्सफुल एक्सपायर इंस्पायर करता रहे। पहले एक साइड पर करते हैं, उसके बाद दूसरी साइड पर करते हैं। जब ये कंप्लीट हो जाता है तो हमारी ऑस्कल्टेशन रेस्पिरेटरी की कंप्लीट हो जाती है। उसको कवर करते हैं और कवर करने के बाद थैंक यू कहते थे।